वेक अप लिटिल बर्ड शी सेड, वो कहती है उठो उठो छोटे पंछी। शी बिगन टू क्राई एंड हर टीयर्स फेल ऑन द लिटिल बर्ड। ही ओपनड हिज आइज एंड सॉ दैट द बार्स ऑफ केज वेयर नो लॉन्गर अराउंड हिम। जब उसके आंसू बर्ड पे टपकते हैं तो वो अपनी आंखें खोलता है और देखता है कि पिंजरे के जो सलाखें हैं उसके आसपास नहीं है। आई कैन नॉट सिंग अनलेस आई एम फ्री एंड आई एम इफ़ आई कैन नॉट सिंग आई डाई, ही सेड। कहता है कि यदि मुझे तुम फ्री नहीं करोगे तो मैं गा नहीं सकूँगा, और यदि गाऊँगा नहीं तो मैं मर जाऊँगा। द प्रिंसेस गेव ए ग्रेट सॉब। अब वो उसको बहुत सुकून मिलता है कि ये जिंदा तो है। देन टेक योर फ्रीडम शी सेड, आई शट यू इन ए गोल्डन केज। तो कहती है तुम्हें मैं आज़ाद करती हूँ और ये इसका दरवाज़ा खोलती हूँ सुनहर जो सोने के पिंजरे का। बिकॉज आई लव्ड यू एंड वॉन्टेड टू हैव यू ऑल टू माई सेल्फ। मैं तुम्हें प्यार करती हूँ इसलिए मैं अपने लिए तुम्हें छोड़ रही हूँ, बट आई नेवर न्यू इट वुड किल यू। आई लव यू इनफ टू लेट यू बी हैप्पी इन योर ओन वे। मैं तुम्हें मारना नहीं चाहती और तुम आज़ाद हो। शी threw open the window and gently placed the little bird on the sill. He shook himself a little. अब उसको खिड़की से बाहर उड़ा देती है और वो उसको he shook himself a little, वो अपने आप को हिलाता है। Come and go as you will, little bird, she said. तुम आओ जाओ जहाँ तुम्हारा मन हो। आई विल नेवर पुट यू इन ए केज एनी मोर, मैं तुम्हें कभी भी पिंजरे में और नहीं रखूँगी। आई विल कम बिकॉज आई लव यू लिटिल प्रिंसेस। पक्षी बोलता है कि मैं तुम्हें प्यार करता हूँ, मैं तुमसे मिलने आऊँगा। एंड आई विल सिंग यू द लवलीस्ट सॉन्ग, मैं तुम्हें बहुत प्यारा गाना सुनाऊँगा। आई नो आई शैल गो फॉर अवे, मैं दूर जा रहा हूँ, बट आई शैल ऑलवेज कम बैक, लेकिन मैं हमेशा तुम्हारे पास आऊँगा। एंड आई शैल नेवर फॉरगेट यू, मैं तुम्हें कभी नहीं भूलूँगा। ही गेव हिमसेल्फ अनदर शेक। गुड ग्रेशियस मी, हाउ स्टिफ आई एम, ही एक्सक्लेम्ड। वो बोलता है कि मैं तुम्हें ज़रूर मिलने आऊँगा। देन ही ओपनड हिज विंग्स एंड फ्लू राइट अवे इनटू द ब्लू। अब वो अपने पंख फैलाकर उड़ जाता है आसमान में। बट द लिटिल प्रिंसेस बर्स्ट इनटू टीयर्स, वो रोने लगती है। इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू पुट द हैप्पीनेस ऑफ समवन यू लव बिफोर योर ओन, एंड विथ हर लिटिल बर्ड फॉर आउट ऑफ साइड शी फेल्ट ऑल ऑफ ए सडन वेरी लोनली। अब उसको अचानक से बहुत अकेलापन लगता है क्योंकि वो पक्षी को बहुत चाहती थी। वेन हर सिस्टर न्यू वॉट हैपन दे मॉक्ड हर, जब उसकी बहनों को पता लगता है, मॉक्ड मतलब उसकी हंसी उड़ाते हैं। एंड सेड दैट द लिटिल बर्ड वुड नेवर रिटर्न, और बोलती हैं वो कभी वापस नहीं आएगा। बट ही डिड एट लास्ट, लेकिन वो ऐसा करता है। एंड ही सेट ऑन सेप्टेम्बर शोल्डर, वो उसके कंधे पे आके बैठता है। एंड एट आउट ऑफ हर हैंड एंड सेंग हर द ब्यूटिफुल सॉन्ग्स, उसके हाथों से खाता है और अच्छा गाना सुनाता है। ही हैड लर्न वाइल ही वॉज फ्लाइंग अप एंड डाउन द फेयर प्लेसेस ऑफ द वर्ल्ड। सेप्टेम्बर केप्ट हर विंडो ओपन डे एंड नाइट, अब वो जो सेप्टेम्बर रहती है अपनी खिड़की को दिन रात खुला रखती है, सो दैट द लिटिल बर्ड माइट कम इन टू हर रूम वेन एवर ही फेल्ट इंक्लाइंड। जब उसकी इच्छा, इंक्लाइंड मतलब इच्छा, डिज़ायर, तो जब उसकी इच्छा हो तब वो आ जाए, इसलिए उसकी खिड़की खुली रहती थी। एंड दिस वॉज वेरी गुड फॉर हर, और ये उसके लिए बहुत बढ़िया हुआ। सो शी ग्रीव एक्सट्रीमली ब्यूटिफुल, और वो अब बहुत सुंदर दिखने लगी थी, राजकुमारी बड़ी हो गई थी। एंड वेन शी वॉज ओल्ड इनफ, और वो जब शादी के लायक हुई, शी मैरिड द किंग ऑफ कम्बोडिया, तो कम्बोडिया के राजा से उसकी शादी कर दी गई। एंड वॉज कैरिड ऑन ए वाइट एलिफेंट ऑल द वे टू द सिटी ऑफ इन विच द किंग लिव्ड, और जहाँ राजा रहता था वहाँ उसको सफ़ेद हाथी में बैठाल के ले जाया गया। बट हर सिस्टर नेवर स्लेप विथ हर देयर विंडो ओपन, लेकिन उसकी बहनें कभी भी विंडो को ओपन करके नहीं सोती थी। सो दे ग्रीव एक्सट्रीमली अगली, इसलिए वो बड़ी बदसूरत हो गई। एज वेल एज डिसएग्रेबल, और खुश भी नहीं रहती थी उन लोग, अनप्रेजेंट रहती थी। एंड वेन द टाइम केम टू मैरी देम, और जब उनकी शादी का समय आया, ऑफ दे वेयर गिवन अवे टू द किंग्स काउंसिलर्स, तो उनकी शादी राजा से न होकर किसके साथ हुई, राजा के सलाहकारों से हुई। विथ ए पाउंड ऑफ टी एंड ए सियाम्स कैट, और उनको दहेज में क्या दिया गया, पाउंड ऑफ टी, कुछ चाय पत्ती और सियाम की बिल्लियाँ दी गई। थैंक यू।